गंगा का जलस्तर बढ़ रहा है, जिसके कारण जो है अभी बाढ़ जैसी संभावना हो रही है। इसीलिए हम लोग यहाँ पे कम्युनिटी किचन और नाव, ये 2 चीज की व्यवस्था अविलंब करेंगे और आवश्यकता अनुसार जिस तरह की जरूरत होगी वैसा कार्रवाई की होगा। बिल्कुल, अगर पानी इसी तरह से बढ़ते जाएगा, अगर बाढ़ की स्थिति बनती है तो बाढ़ घोषित की जाएगी। ABP न्यूज आपको रखे आगे।